सुबह का समय था। घर की रसोई बिल्कुल शांत थी, लेकिन आज कुछ मजेदार होने वाला था। वाह, इतना बड़ा चीज! आज तो मजे ही मजे हैं। लेकिन टॉम को नहीं पता था कि जेरी पहले से उस चीज पर नजर रखे हुए था। अरे, मेरा चीज लेके कहां भाग रहा है? फिर शुरू हुई पूरे घर में जबरदस्त भाग दौड़।